बुरी तरह घायल ये शेर, इसके मुंह से बहता खून, और हैरानी की बात, ये सब उसके अपने पिता ने किया है। ये कहानी है सैका कामा की, दलदल के इस ताकतवर शेर की जो अपने झुंड का राजा है और नियम तोड़ने वालों को कभी माफ नहीं करता। सैका कामा और उसकी साथी सॉन्ग में अपने बच्चों को शिकार सिखा रहे थे। उनकी बेटी सबसे आगे थी, तेज, फुर्तीली और निडर, लेकिन दोनों बेटे कमजोर और सिर्फ खाने के समय सबसे आगे। इस झुंड में एक नियम था, पहले खाएगा सिर्फ राजा और कोई नहीं। लेकिन खतरा सिर्फ अंदर नहीं था, दलदल के बाहर भी दुश्मन बढ़ रहे थे, जंगली कुत्तों का झुंड और उत्तर से आते दूसरे शेर। इसी बीच एक बड़ी गलती हुई। सॉन्ग में जब प्रजनन काल में आई तो उसकी खुशबू ने उसके ही बड़े बेटे को आकर्षित कर लिया। वो अभी जवान हो रहा था, शरीर से मजबूत लेकिन दिमाग से बच्चा। वो बार बार अपनी ही माँ के पास जाने लगा और ये सब सैका कामा देख रहा था। फिर एक दिन जब सॉन्ग में पानी पी रही थी, वो फिर उसके पास पहुंचा। इस बार राजा का गुस्सा फूट पड़ा। सैका कामा ने बिना सोचे अपने ही बेटे पर हमला कर दिया। तेज पंजे, खतरनाक दांत और कुछ ही सेकंड में वो बुरी तरह लहूलुहान हो गया। ये सिर्फ सजा नहीं थी, ये एक सबक था। कुछ ही देर बाद उसे झुंड से निकाल दिया गया, अकेला, घायल और कमजोर। कई दिनों तक भटकने के बाद आखिरकार वो जंगल में गिर पड़ा और उसकी कहानी वहीं खत्म हो गई। लेकिन खतरे खत्म नहीं हुए थे। दक्षिण में जंगली कुत्ते ताकतवर हो रहे थे और सॉन्ग को अपने बच्चों को मजबूत बनाना था। वो उन्हें शिकार सिखाती रही, लेकिन हर बार सिर्फ उसकी बेटी ही आगे बढ़ती, यहाँ तक कि खुद सैका कामा को भी शिकार में उतरना पड़ा, जो शेरों की दुनिया में बहुत दुर्लभ है। इसका मतलब साफ था, झुंड कमजोर हो चुका था। फिर वक्त आया नए जीवन का। सॉन्ग में बच्चे पैदा करने के लिए एक सुरक्षित पहाड़ी पर पहुंची, लेकिन वहाँ पहले से ही एक तेंदुआ अपने बच्चों के साथ था। सॉन्ग ने बिना देर किए हमला किया और तेंदुए के बच्चों को मार डाला। तेंदुआ बेबस पेड़ पर बैठा सब देखता रहो कि जंगल का नियम है, मौका मिले तो दुश्मन की अगली पीढ़ी खत्म कर दो। लेकिन असली दर्द अभी बाकी था। सॉन्ग ने नए बच्चों को जन्म दिया, लेकिन जब वो वापस लौटी तो कुछ ऐसा हुआ जिसकी उसने कभी कल्पना भी नहीं की थी। उसके अपने ही झुंड ने उसके नवजात बच्चों को जिंदा ही मार डाला। जंगल में कभी कभी सबसे बड़ा दुश्मन अपना ही होता है।